गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। हमारे चैनल का नाम है फाइंड योरसेल्फ। कैसे हैं आप लोग, कैसे जा रहे हैं आप लोगों के दिन? आई होप आप लोग सब अच्छे से होंगे। यहाँ पे हुई है सुबह मैं जल्दी उठ गई थी एज यूजुअल, और अपना गर्म पानी पीने के बाद, थोड़ा सा मी टाइम एंजॉय करने के बाद और थोड़ी सी बॉडी की स्ट्रेचिंग करने के बाद सुबह का टाइम है। बच्चों के डैडी और बच्चे अब धीरे धीरे करके उठ रहे हैं, वो अपना बॉडी लोशन कर रहे हैं और साथ में अपने कपड़े भी चेंज करेंगे। सो बेसिकली और अभी मैं आई हूँ किचन में, और किचन में आके मैं आपको बता दूँ कि मेरा आज थोड़ा सा गला बैठ गया है। जैसे आपको मेरी आवाज़ से पता पड़ ही रहा होगा, गला बैठ गया आज मेरा। आई थिंक सो ये उसी की वजह से हुआ है। जब मैंने कल अपना क्या बोलते हैं बाल भी धोए थे और साथ में मैंने आइसक्रीम खा ली थी, तो आई थिंक सो उसी की वजह से हुआ है, मुझे सर्दी हो गई है आई थिंक। और खैर कोई बात नहीं, मैं अब अपना ध्यान रखूँगी। अभी गर्म पानी पिया था तब बहुत अच्छा लग रहा था, तो मुझे लगता है कि मुझे गर्म पानी का इंटेक ज़्यादा करना पड़ेगा। तो और बच्चों से भी थोड़ा सा दूर रहना पड़ेगा, बार बार उनको मेरे पास बुला के हग करना और उनके साथ किस करना, ये सब मुझे बहुत करना पड़ेगा क्योंकि मुझे सर्दी हो गई है हल्की सी, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। और मेरा गला भी आपको सुनाई दे रहा होगा। आज का मौसम बहुत अच्छा है। आज का मौसम बिल्कुल क्लियर स्काई है, लेकिन ठंडा है। ठंडे में भी वैसा ठंडा नहीं है। आज का ठंडा है 30-34 के बीच में रहेगा फ़ारेनहाइट। और अभी आई हूँ सुबह किचन में चाय चढ़ाने के लिए और बच्चों का दूध रेडी करने के लिए। बच्चों की बॉटल्स तैयार करूँगी और हमारे नाश्ते की तैयारी करूँगी। अभी बच्चे उठ के आए हैं और मैं चाय चढ़ा रही हूँ इसीलिए। और मैं प्रेशर कुकीज इसीलिए नहीं कर रही थी क्योंकि मेरी ना नाक बंद है और जरा से भी ना उसको भी सर्दी हो जाएगी। और हम बड़ों को हो जाती है तो हम हमारा ध्यान रख सकते हैं, लेकिन बच्चों को होती है बहुत मुश्किल होती है, इसीलिए मैंने उसको थोड़ा दूर रखा। अब तो घर ही पर नहीं करती हूँ तो बच्चे अच्छा नहीं लगता उनको। आदि यहाँ पे दूध पी रहा है, राइट आदि? There we go. प्रीशा यहाँ पे दूध पी रही है, राइट प्रीशा? There we go. Look at here. ऊपर चाय बन चुकी है, नीचे आके दरवाजा भी खोल देती हूँ और गाड़ी भी गर्म करने पे लगाती हूँ। ओह सूर्य देवता उधर कोने से निकल रहे, वो रे दिख रही है क्या? ये रे सूर्य देवता निकल गए हैं उधर। चलिए यहाँ पे ये गाड़ी भी गर्म करने पे लगा देती हूँ फटाफट। चलिए यहाँ पे कपड़े भी लगा दिए हैं मैंने ड्रायर में, क्योंकि क्या सुबह उठी थी ना तो एक बार का लोड लगा दिया था मैंने, बस उसको ड्रायर में लगाना था। तो यहाँ पे फटाफट से कोट पहनती हूँ। प्रीशा को ऊपर से बोला, प्रीशा चलो आजा बेटा। प्रीशा को ड्रॉप करके आती हूँ बस स्टॉप पे फटाफट। यहाँ पे कोट भी पहनती हूँ, प्रीशा को भी पहनाती हूँ। सो चलो आप प्रीशा। Everybody, I'm going to school, guys. Yay! You are so cute. प्रीशा जा रही है स्कूल, राइट प्रीशा? और हम लोग बस स्टॉप पे प्रीशा के स्कूल बस की वेट कर रहे हैं।
बाहर का मौसम मैं आपको बता दूं, बाहर का मौसम हो रहा है राइट नाउ 27 डिग्री फ़ारेनहाइट। हम लोग गाड़ी में बैठे हैं तो हमें कुछ नहीं पता पड़ रहा है, लेकिन अभी थोड़ी देर में प्रिशा की बस आ जाएगी, उसको छोड़ देंगे। राइट प्रिशा? गिव मी हगी हगी। मेरा चूतू। प्रिशा, व्हाट डू यू गाइस डू इट इन द स्कूल? Hello everyone, I'm going to school. Adi is going to school. Right, Adi? Yup. Oh my god. See? Alrighty guys, I will see you in the afternoon. Alright everyone, I will see you soon. In the afternoon. In the afternoon. There we go. Bye. Turn it on. जस्ट अभी नहाकर उतरी हूँ और मैं आपको बता दूं कि मेरा ना गला बैठ रहा है, मुझे आंखें बहुत जल रही हैं, गला बैठ रहा है और नाक मेरी ना स्टफी हो रखी है और इतनी ज़्यादा जाम लग रही है कि मैं अगर नाक छिड़क रही हूँ या क्लीन करने जा रही हूँ ना तो मुझे लेफ्ट साइड के ईयर में दर्द हो रहा है। मुझे डाउट है कि मुझे बुखार ना आए, क्योंकि अगर बुखार आएगा तो बहुत सारे काम रुक जाएंगे और मैं नहीं चाहती हूँ कि काम रुके। सो आई होप मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब ना हो। चलिए यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेकफास्ट करती हूँ, भूख लग रही है। अभी फ़िलहाल तो भूख लग रही है, अब पता नहीं अगर तबीयत ख़राब होगी तो पता नहीं एपेटाइट भी थोड़ी ऊपर नीचे होगी, भूख लगेगी नहीं लगेगी पता नहीं। तो यहाँ पे ना फटाफट से अपना थोड़ा नाश्ता बनाती हूँ, ब्रेड सेक लेती हूँ, थोड़ा गर्म दूध पीती हूँ। और जिसका मुझे डर था वही हुआ। मुझे हल्का सा बुखार जैसा फीलिंग हो रही है, थोड़ा फीवरिश लग रहा है, नींद भी आ रही है और गला तो बहुत ज्यादा ही बैठ गया, अब मेरे से बात भी नहीं हो रही है। तो गाइज आज का ये व्लॉग मैं यहीं पे ऐड करती हूँ। आई होप आप लोग सब अच्छे से हो, अपना ध्यान रखिएगा, भगवान से प्रार्थना करूंगी और कुछ नहीं। और मुझे मास्क पहनना पड़ेगा, बच्चों से दूर रहने के लिए मुझे मास्क पहनना पड़ेगा। अभी फिलहाल तो सो रही हूँ, सो के उठूंगी, अगर हिम्मत हुई तो ही बात कर पाऊंगी, नहीं तो अभी तो सो रही हूँ। मैंने दवा ली है, दिन की दवा ली है, अभी सो रही हूँ। गाइस अभी बज रहे दोपहर के 1 बज रहे और मुझे हल्का बुखार आ गया है, तो बस मैं आप लोगों को अपडेट ही कर रही थी। मैंने जस्ट अभी गोली ली है और मैंने ना डॉक्टर को भी कॉल करा था अपॉइंटमेंट लेने के लिए, लेकिन डॉक्टर आउट ऑफ टाउन है, तो मैं अभी अपने आप को मॉनिटर कर रही हूँ।
अभी फिर से सोती हूँ, नींद भी नहीं आ रही है मुझे। मेरा सर इतना दर्द कर रहा है ना, मुझे नींद भी नहीं आ रही है बराबर से। तो मैं आप लोगों को अभी थोड़ा सा अपडेट करना चाहती हूँ। मेरा गला बहुत ज़्यादा बैठा हुआ है, नाक कंटिन्यू बह रही है और सर दर्द हो रहा है, हल्की हरारत है, बुखार उतर गया है। पर मैं आपको बताऊं, कान भी थोड़ा कम ही दर्द कर रहा है, आंसू रुक गए हैं। तो मैं आपको बता दूं, बच्चों के डैडी अभी मुझे देखने के लिए आए थे और वो चाहते थे कि एक बार मेरे को टेस्ट कर लें। तो उन्होंने टेस्ट करा और मेरा टेस्ट नेगेटिव आया है। दैट मीन्स मुझे कोविड तो नहीं है। एक चीज़ क्लियर हुई कि मुझे कोविड नहीं है, मुझे सिंपल कोल्ड हुआ है, सर्दी खांसी, जो मौसम इतना ज़्यादा ख़राब हो रखा है अभी, उसके चलते मेरी तबीयत ठीक नहीं है। तो चलो एक बात की तसल्ली हुई। चलिए मिलती हूँ आप लोगों से जल्दी।